नमस्कार, हेल्दी लाइफ गोल्स यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ एक ऐसी होम रेमेडी शेयर करने जा रही हूँ। इसके इस्तेमाल से आपकी सालों पुरानी कब्ज़, एसिडिटी की जो समस्या है, कॉन्स्टिपेशन की जो समस्या है, उसे ख़त्म करने में ये जो होम रेमेडी है बहुत ही फ़ायदेमंद होगी। कई सारे ऐसे लोग हैं फ्रेंड्स जो इस एसिडिटी की समस्या से बहुत ही ज़्यादा परेशान होते हैं। इसकी वजह से उन्हें हमेशा पेट में दर्द होता है, गैसेस बन जाती है, इसके अलावा भूख नहीं लगती है, कुछ खाने का मन नहीं करता है, पेट हमेशा फूला हुआ सा रहता है या पेट में हमेशा अफारा आते रहता है। तो ये जो समस्या है फ्रेंड्स, इन सभी समस्याओं पर ये जो होम रेमेडी है बहुत इफ़ेक्टिव तरीके से काम करेगी। एसिडिटी की वजह से जो छाती में जलन होती है, गले में जलन होती है, जी मचलना, उल्टी आना, ये जो सारी समस्या है फ्रेंड्स, जब हमारे पेट में एसिडिटी या कब्ज़ की समस्या होती है तो इसकी वजह से ये सारी समस्याओं का हमें सामना करना पड़ता है। आज इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ जो होम रेमेडी शेयर करने जा रही हूँ, ये 100% आपकी पुरानी से पुरानी कब्ज़, एसिडिटी, कॉन्स्टिपेशन की जो समस्या है उसे ख़त्म कर देगी। इसके अलावा अगर आपको सर्दी, खांसी, ज़ुकाम, सिर दर्द, बुखार की भी अगर समस्या है तो उसमें भी आराम दिलाने में ये जो होम रेमेडी है बहुत ही फ़ायदेमंद होती है। इसे लेने के तुरंत ही बाद जो है आपको काफ़ी हद तक राहत मिलेगी। आप इस होम रेमेडी को ज़रूर ट्राई करें। तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाना है। इसे बनाने के लिए सबसे पहले हमें इन 4 चीज़ों की ज़रूरत होगी। तो यहाँ पर मैंने गुड़ ले लिया है। गुड़ हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। गुड़ को आपको लिमिट मात्रा में ही यूज़ करना है क्योंकि इसकी तासीर गर्म होती है। अभी गर्मियों का मौसम चल रहा है तो मैं आपको जितना बताऊंगी उतनी ही मात्रा में इसका आपको इस्तेमाल करना है। तो इस तरह से मैं गुड़ को थोड़ा कद्दूकस कर लूँगी। गुड़ जो है फ्रेंड्स, इसमें इम्यूनिटी को बढ़ाने की ताकत होती है। एसिडिटी से छुटकारा दिलाने में गुड़ बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। खून की कमी को ये दूर करता है, ब्लड प्रेशर को कंट्रोल में रखता है, हड्डियों को मजबूत बनाता है। इसके अलावा शरीर को मजबूत और एक्टिव बनाए रखने में ये गुड़ बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। तो इस तरह से आपको 2 चम्मच यहाँ पर इस गुड़ की मात्रा लेनी है। नेक्स्ट जो इंग्रेडिएंट हमें इसमें यूज़ करना है फ्रेंड्स, वो है अजवाइन। छोटे छोटे दाने वाला ये जो अजवाइन है फ्रेंड्स, पेट की बीमारी से छुटकारा दिलाने में बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। पेट के कई बीमारियों में रामबाण इलाज है ये अजवाइन। इसके अलावा सर्दी, खांसी, ज़ुकाम में राहत दिलाने में ये बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। वज़न को घटाने में बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। तो आपको इसकी जो मात्रा है वो 1/4 टीस्पून के करीब डालनी है, ज़्यादा नहीं डालना है क्योंकि इसकी भी तासीर गर्म होती है। गठिया रोग यानी कि जोड़ों के दर्द में राहत दिलाने में ये बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। इसके अलावा मसूड़ों की सूजन में राहत दिलाने में ये बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। अगला जो इंग्रेडिएंट आपको यहाँ पर यूज़ करना है वो है काला नमक। काला नमक जो है, इसमें कई सारे महत्वपूर्ण मिनरल्स पाए जाते हैं। काला नमक जो है ये हमारे हाजमा को ठीक रखने में बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। तो आपको 1 चुटकी इसमें डालना है ये काला नमक। अब जो लास्ट इंग्रेडिएंट हमें इसमें डालना है फ्रेंड्स, वो है हल्दी। हल्दी में कई सारे एंटीसेप्टिक, एंटी इन्फ्लेमेटरी, एंटीबैक्टीरियल गुण पाए जाते हैं। एंटीऑक्सीडेंट गुणों से ये हल्दी भरपूर होता है। हमारे त्वचा के स्वास्थ्य के लिए हल्दी बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। इसके अलावा सर्दी, खांसी, ज़ुकाम से हमें दूर रखने में बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। किसी भी प्रकार के वायरल इन्फेक्शन से, फ्लू से बचाने में हल्दी बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। तो अब हमें इन सारी चीज़ों को इस तरह से मिक्स कर लेना है। अभी कई सारे ऐसे लोग भी होंगे जिन्हें अजवाइन से एलर्जी होती है। तो ऐसे में आपको क्या करना है, गुड़ का छोटा सा टुकड़ा ले लेना है, मुंह में डाल लेना है और उसे आपको चूसना है। तो इससे भी जो है एसिडिटी की समस्या में राहत दिलाने में बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। प्रेग्नेंट महिला को इस होम रेमेडी का सेवन नहीं करना है क्योंकि अजवाइन और गुड़ ये जो है गर्म होता है, तो उन्हें इसका सेवन नहीं करना है। तो इस तरह से आपको इसे छोटे छोटे टुकड़े कर लेने हैं इसके, और आपको इसकी छोटी छोटी गोलियाँ बना लेनी है। इस गोली का जो शेप है जैसा कि आप देख रहे हैं, बस इतना ही शेप आपको रखना है, बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं करना है और छोटा भी नहीं करना है। अब इसे आपको किस तरह से सेवन करना है, तो रोज़ाना जब आपका खाना हो जाए, सुबह में आपको इसे लेना है, दोपहर में आप इसे ले सकते हैं और रात में सोने से पहले भी आप इसे ले सकते हैं। इसे आपको मुंह में डालकर चूसना है और इसे लेने के बाद अगर आप चाहो तो 1 गिलास गुनगुना पानी पी सकते हैं। ठंडा पानी आपको नहीं पीना है। ऐसा अगर आप रोज़ाना करते हैं तो आपकी जो एसिडिटी की समस्या है उसे जड़ से ख़त्म करने में ये जो नुस्खा है बहुत ही कारगर साबित होता है। इसे आप छोटे बच्चों को भी दे सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इस बड़े अगर ले रहे हैं तो इस तरह से बड़ी गोली उन्हें लेना है, और छोटे बच्चे को अगर दे रहे हैं तो इसका आधा हिस्सा, यानी कि ये जो आप छोटी सी गोली देख रहे हैं, इतना आप छोटे बच्चे को दे सकते हैं। वो भी 2-3 साल से ऊपर के बच्चे को आपको इसकी इतनी मात्रा देनी है। उससे भी अगर छोटे बच्चे हैं, 1 साल से ऊपर के बच्चे, 2 साल से नीचे के जो बच्चे हैं, उन्हें जो है छोटी गोली का जो उससे भी जो आधा हिस्सा है उसे आपको देना है। तो बच्चे में जो है कब्ज़ की समस्या को दूर करने में, हाजमा ठीक रखने में बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। इसके अलावा बच्चे को सर्दी, खांसी, ज़ुकाम से ये गोली
गोली दूर रखती है। तो फ्रेंड्स, अगर आप कब्ज़, एसिडिटी, कॉन्स्टिपेशन की समस्या से परेशान है तो इस नुस्खे को आप ज़रूर इस्तेमाल करें। इसके अलावा सर्दी, खांसी, ज़ुकाम की समस्या अगर आपको है तो ये जो रामबाण घरेलू नुस्खा है उसमें राहत दिलाने में बहुत ही फ़ायदेमंद होगा और इन समस्याओं से आपको हमेशा दूर रखेगा। वायरल संक्रमण और फ्लू से भी बचाने में ये जो नुस्खा है बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। इसके अलावा फ्रेंड्स, मोस्ट इम्पॉर्टेंट, ये जो घरेलू नुस्खे हैं फ्रेंड्स, इसका आपको तुरंत ही असर दिखेगा। इसके अलावा इसके कोई भी साइड इफ़ेक्ट्स नहीं होते हैं। जनरली हम जब एसिडिटी की समस्या होती है तो इनो हम यूज़ करते हैं या फिर जो भी एंटी एसिड्स गोली या टैबलेट्स हम लेते हैं, इससे हमें तुरंत असर तो दिखता है, लेकिन एसिडिटी की समस्या जो है वो जड़ से ख़त्म नहीं होती है। हम ये जो भी एंटी एसिड्स टैबलेट्स लेते हैं, गोलियां लेते हैं, इसके साइड इफ़ेक्ट्स आगे चलकर हमारे शरीर पर होते हैं। तो इसलिए इस घरेलू नुस्खे का इस्तेमाल करें। आपको सर्दी, खांसी, ज़ुकाम से दूर रखने में, अभी ये जो कोरोना का संक्रमण चल रहा है तो ऐसे में आपको इस संक्रमण से दूर रखने में और आपकी एसिडिटी, कब्ज़ की समस्या को जड़ से ख़त्म करने में ये जो रामबाण नुस्खा है बहुत ही फ़ायदेमंद साबित होगा। वीडियो ज़रा से भी पसंद आए तो प्लीज़ फ्रेंड्स वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। चैनल पर नए हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे में जो सब्सक्राइब की रेड बटन है उसे प्रेस करें। बाजू में जो नोटिफिकेशन बेल आएगी उसे भी हिट करके चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि जब भी कोई नई वीडियो मैं अपने चैनल पर अपलोड करूँ आपको उससे रिलेटेड नोटिफिकेशन मिल जाए। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह की इफेक्टिव और आसान होम रेमेडी के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, स्वस्थ रहे, सुरक्षित रहे। थैंक यू सो मच।